जब आप छींकते हैं तो आपके नाक से हवा 160 किमी प्रति घंटे की स्पीड से निकलती है। यह स्पीड राजधानी ट्रेन की स्पीड से भी ज्यादा होती है। छींक के दौरान नाक से इतनी तेज हवा निकलती है कि यह शरीर की किसी भी अवांछित चीज को बाहर निकाल सकती है। यह प्रक्रिया शरीर के लिए महत्वपूर्ण है और हमें स्वस्थ रखने में मदद करती है।